हमारे इधर के बच्चे हैं ना इस पर खेलते हैं, और इस पर अभी सवारी वगैरह तो चलती नहीं है इस पर, है ना, और सर्विस लेना उस पर सवारी चलती है, तो इसका भी कंस्ट्रक्शन चल रहा है तो इस पर कोई सवारी नहीं चलती है। तो गाइस शाम के टाइम गाँव के बच्चे हैं ना वो इस पर खेलते हैं आराम से, आप देख सकते हैं गाइस। तो देखो सर्विस लेन भाई बहुत चलता है, जो ट्रक है ना मिट्टी को ले जाते हैं, है ना, और उधर काम चल रहा है आगे हाईवे के मेन लेन पे, तो वहाँ पे डंपिंग काम चल रहा है, तो ऐसे यहाँ से लोड होके आते हैं ट्रक और सर्विस लेन से होते हुए भाई मिट्टी पहुँचाते हैं हाईवे के मेन लेन पे। तो गाइस देख लो भाई ऐसी सवारी चलती रहती है सर्विस लेन पर। अगर मैं इसकी बात करूँ ना गंगा एक्सप्रेस वे के मेन लेन पर, तो भाई इस पर सवारी नहीं चल रही होंगी अभी नहीं चलती हैं, क्योंकि यहाँ तक तो काम हो गया हमारे इधर, है ना, बेनाबर की साइड, तो ओनली जो पुलियाँ रह गई ना उस पर काम चल रहा है, जो अंडरपास बने हुए हैं तो उसके ऊपर से भी रास्ता निकल रहा है ना, तो वहीं का खाली वर्क रह गया है, बाकी ऑलमोस्ट तो ये कम्प्लीट ही हो गया। देखो अंडरपास के बराबर देखो मिट्टी को पूरा यहाँ पे पूरा बेड बनाया गया है और इसके ऊपर रोलिंग भी हुई है, तो गाइस एकदम स्मूथ चिकनी मिट्टी दिख रही है। सो गाइस अभी चलते हैं पास में ना, तो आपको पूरा दिखा दूंगा मैं, गाइस मैं आपको दिखा दूं, तो ये ओनली अंडरपास है ना, ये वाले ये सारे अंडरपास जितने भी आपको दिखेंगे आगे, है ना, तो ये अंडरपास का ही यहाँ पे रोड पड़ना रह गया, बाकी सब ये कम्प्लीट हो गया। देखो ज़रा ये सब पड़ा हुआ है, ये एक लेन है, ये लेन है और वो वाली लेन है, ठीक है, तो यहाँ सिर्फ अंडरपास का ही काम रह गया है, तो यहाँ पे मिट्टी पड़ के भाई यहाँ पे जो GSB है ना वो पड़ जाएगी, और गाइस इसकी मिट्टी पड़ के पूरी रोलिंग हो गई है, तो आपको दिख रहा होगा, और ये हाईवे पूरा अंडरपास के ऊपर से निकल जाएगा। देखो भाई अंडरपास के बिल्कुल बराबर so instinctive and so passionate every word I move so descriptive like an adjective I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it I got facts over tracks isn't that spitting slow spitting fast I could roast I could gas think I'm okay at last but I don't know if that can erase all the past and the pettiness a reflection of the emptiness hilarious you think you're worth my time you're delirious mysterious because you hide behind a fake exterior inferior you know I'll always be a bit superior get off of me this ain't no humble brag I want you to hear words you can say them back I want you to feel free from the chains at last and to believe in what you got it was built to last yeah Now that I've been put through hell I never got anyone's help I had to do it all myself I don't ever slow up No, I don't take shit I've got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement I don't ever slow up No, I don't take shit I've got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement The consequence of being incompetent Mental health is confidence Dreams into modestness I'm not here to save the day That's for you to take away I could play a million mind games But instead I say Something not illogical Something that is topical Rub it on and watch it go Make yourself unstoppable Dreams are irresponsible But they're always possible If you just believe You could be so remarkable Thoughts in my head A collage and they spread I'll be great one day Going off of my meds No I'm not giving up No I'm not giving in I will make it to the top Taking off in the wind I gotta make it I'm saving every day to taste it I'm patient but my mind it can hardly take it I'm chasing a dream that I've had for several ages a vacant modern kingdom for the taking now that I've been put through hell I never got anyone's help I had to do it all myself I don't ever slow up no I don't take shit I've got no love for the fakeness if you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up ये ताकि फ्यूचर में है ना ये अगर 8 लेन भी बने ना तो थोड़ा एक्सपेंड हो सके। तो गाइस पूरे पे ही यहाँ पे पूरी जगह छोड़ी गई है और पूरे की यहाँ पे बैरिकेडिंग कर दी गई है, पूरे पे सीमेंटेड वाली जो वॉल होते हैं वॉल होती है ना वो लगा दी गई है,
और गाइस ऊंचाई भी काफ़ी हो गई है, ज़मीन से आप देखेंगे ना तो ये 10-12 फीट तो ऊपर हो गई। और गाइस इस साइड अभी ना मिट्टी पड़ेगी है ना, तो ये आप देख रहे हैं ना, तो ये थोड़ा नीचा है अभी, और देखो वहाँ पे मिट्टी पड़ गई है सामने, तो यहाँ पे मिट्टी अभी पड़ना बाकी है। देखो भाई अनदर बीस्ट भाई मिट्टी लेकर आ रहा है, तो आपको सामने दिख रहा होगा। तो गाइस आप देख सकते हैं भाई ये ट्रक मिट्टी लेकर आ रहा है और सर्विस लेन से होता हुआ ये जा रहा है। आप सामने देख रहे हैं मिलर ट्रक, ये है ना कंक्रीट का माल को मिक्स करता है भाई, यही ले जाता है साइट पे जहाँ जहाँ कंक्रीट का माल अंडरपास से इस्तेमाल होता है ना, तो इसी के थ्रू ले जाया जाता है। ये रोलिंग करके जा रहा है, ये सामने अंडरपास है ना, यहाँ रोड रह गई है तो वहाँ पे मिट्टी को पूरा रोल कर दिया है, अब ये दूसरे अंडरपास पे जा रहा है रोल करने। तो गाइस आप देख सकते हैं ये आप अंडरपास देख रहे हैं ना ये वाला, तो इस पे GSV पड़ी है अभी, GSV फेस के ऊपर होगा WMM। तो गाइस अभी ये रोड गया था ना पीछे, तो इसने यहाँ पे पूरा रोल किया है भाई, पूरी जो GSV है ना वो पूरी बैठाल दी है, आप देख सकते हैं भाई। और गाइस मैं जा रहा हूँ आगे, वहाँ पे एक ग्रेडर चल रहा है उसी के पास जा रहा हूँ भाई, वो क्या काम कर रहा है ना, तो लेट्स गो। फाइनली हम उस ग्रेडर के पास पहुँच चुके हैं भाई, सर्विस रोड पे ग्रेडर चल रहा है भाई, जो मिट्टी आती है ना रोड पे उसको हटा रहा है। देख लो ये भी भाई पूरी पावरफुल मशीन है, और रोड के साइड से ना मिट्टी पड़ी है ताकि रोड खसे नहीं, तो उसको ये बराबर कर रहा है। और गाइस इसका काम कंप्लीट हो गया है और ये जा रहा है। सर्विस रोड है ना ऐसे चलती रहती है भाई, बड़े बड़े व्हीकल है ना वो चलते रहते हैं। और ये देखो मिलर ट्रक कंक्रीट के माल को ले जाता, अभी इससे थोड़ी देर पहले गया था एक और। गाइस आई होप वीडियो में आपको पसंद आई होगी, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करना नहीं भूलें। तो गाइस ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आपको लेकर के आता रहूँगा गंगा एक्सप्रेस वे की। और गाइस मेरे जो सोशल ब्लॉग होते हैं ना वो भी मेरी प्लेलिस्ट है, तो उसमें आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, मेरी बहुत सारी मतलब 3-4 प्लेलिस्ट बनी हुई हैं, गंगा एक्सप्रेस वे ब्लॉग में डालता हूँ, फिर सोशल ब्लॉग है जो मेरे घर के रिलेटेड होते हैं ना वो भी मैं डालता हूँ। चलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, दूंगा आपको नई अपडेट, तब तक के लिए जय हिंद।